अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है अतहर और जो मेरी आज की वीडियो है वो संडे मार्केट के हवाले से। आज हम मौजूद है संडे मार्केट लालू के 10 नंबर। ये हर संडे ये मार्केट लगती है लालू के 10 नंबर पे। और इस वक्त जो है मार्केट माशाल्लाह से बहुत आउट क्लास मार्केट लगी हुई है इस वक्त। आज जो है वो पुलिस वालों ने तंग नहीं किया, मार्केट जो है वो प्रॉपर सुबह से लगी है, सुबह से मार्केट ओके थी। और इस वक्त जो है वो मार्केट में काफ़ी ज़्यादा रश है। और मैं जो हूँ वो थोड़ा लेट आया था, उसके बावजूद जो है वो मार्केट में रश अच्छा खासा रश है। रेट जो है वो सारी चीज़ें के थोड़े से ऊपर गए, सिर्फ इसी वजह से कि मार्केट सही लगी थी। ये आउट क्लास दाना है कलर। ठीक है जनाब, चलते हैं मार्केट की वीडियो कैप्चर करते हैं और जो प्राइस होंगे वो आपसे शेयर करेंगे। मार्केट में सबसे जिस चीज़ के ऑर्डर हैं वो आपसे शेयर करेंगे। 8,000 रुपये कौन सा भाई? ओके दोस्त, ये रेड आइस पट्टे हैं, कितने मन के होंगे ये 2 महीने के होंगे। 2 महीने के पट्टे हैं। क्या रेट बोल रहे हैं? 6,000 पर पेयर। हाँ। ओके यार इसके ऊपर रखिएगा, आप इसके ऊपर रखें। ओके एक चीज़ सर्दियों के हवाले से आपको दिखाना था कि ये भाई बहुत बाइक पे लेके आए तो सेव करके लाएं। थैली से आप ढक लें और एक साइड से खुला हुआ है ताकि हवा भी जाए, क्योंकि थैली से अगर आप बंद कर देंगे तो ऑक्सीजन नहीं जाती, एक्सपायर हो जाता है। इससे ये रहेगा कि इनके बर्ड्स जो हैं बिल्कुल ठीक रहेंगे इंशाल्लाह, हवा नहीं लगेगी और बेहतर रहेंगे। ये आपके सामने अभी ये कहाँ से लाएं आप, कितनी दूर से लाएं? कोलंगी से। तकरीबन जो है ये 30 से 35 मिनट का रास्ता है, 40 मिनट। तो अभी देखें बर्ड्स बिल्कुल ओके। दोस्त क्या रेट बोल रहे हैं इनके? रेड आई हैं तीनों के 6,000 पट्टे। हाँ। कितने टाइम के? ये भी तकरीबन ऐसे ही होंगे, 2.5 महीने 3 महीने के होंगे। और एक वॉलेट का दाना है, ब्लू है और मूव है। हाँ। ये कौन सा है? ये वो है मार्क्स में ऑलिव टाइप का है। ओके इसके क्या रेट बोल रहे हैं? ब्लू के और वॉलेट के? ब्लू के और वायलेट के 2,000। 2,000 रुपये। बजरी ये ओग्रोमो की स्प्लिट है। ये ओग्रोमो स्प्लिट है। और फैलो की। ओके क्या प्राइस बोल रहे हैं इसके? 7 पीस हैं ये। 7 पीस सारे के सारे वही हैं? हाँ होगो के total स्प्लिट है? यही हाँ 4 बच्चे निकले थे ना, उसका पेयर बना दिया था मैंने, तो उसमें से ये आए। ओके कोई होगोरोमो नहीं निकला? ब्लेड एंड स्ट्रॉन्ग नहीं, एक का बैग है। एक का बेका है वो। अच्छा कलर भी इसका बहुत अच्छा है। मतलब ये दे दूंगा 3,000 में दे दूंगा सारे। सारे 3,000। ओके पीस। ठीक है दोस्त, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या रेट बोल रहे हैं? 4,000 रुपये। दोनों नर हैं, दोनों नर हैं। मेल हैं, दोनों नर हैं। किंग के हैं ये जी। एक थोड़ा अच्छे साइज में साफ हैं। दोस्त डब की क्या रेट बोल रहे हैं? 600 अच्छा इसमें पट्टे और बड़े पट्टे बड़े मिक्स हैं इसमें। सबके मिक्स प्राइस हैं जी। अच्छा इसमें कलर दो, ये इसमें एक तो सिल्वर में आता है और एक वाइट में आता है। आपके पास कौन से हैं? ये भी सिल्वर में है, यानी और ये वाला Normal है ये। ये वाला दाना कौन सा है? ये ब्राउन कलर का कौन? ये इसमें गोल्डन में आता है। गोल्डन में आता है। प्राइस सबके सेम है? जी सेम है प्राइस। ठीक है दोस्त। जावा का जावा ये 1,200 रुपये का पेयर है। वाइट पट्टे हैं ये ना? जी। पट्टे हैं। और बजरी है आपके पास इसके अलावा? बजरी के रेट बोल रहे हैं? इसके 400। पट्टे हैं ये। जी। ठीक है दोस्त। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम दोस्त क्या हाल है, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या लाए हैं? कॉकटेल लाए हैं? पहले क्रीम रेड आइस। ओके एज कितनी है मतलब की? ये 8 मंथ 8 महीने, 4 महीने लेंगे ब्रीड तकरीबन। ठीक है। और बड़े पट्टे के लाएंगे ये? आगे नगमादी नरमादी इसमें कंफर्म है। हाँ कंफर्म। आपने ऊपर जो है वो फीमेल रखी हुई है, नीचे मेल रखे हुए नीचे हैं। मेल रखे हैं, आप देख सकते हैं। ठीक है ओके, ये बेहतर रहता है कि मैंने पहले से करके लिया और बार बार ना पकड़ने पड़े। और दोस्त क्या प्राइस क्या बोल रहे हैं आप? इसके मैं 3,000 रुपये मांग रहा हूँ। 3,000 रुपये पर पेयर। और इसमें कोई रियायत हो जाएगी? रियायत इसमें ये हो जाएगी 100-200 रुपये कम, बस इससे ज़्यादा क्या। माल ये है कि साफ दिखाने की चीज़ ये थी कि बिल्कुल साफ पेयर हैं। कितना पेयर लगे? सेटअप कितना लगा आपका? सॉरी, कितने का सेटअप लगा है पेयर घर पे? सेटअप मेरे पास तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सेटअप है। कितना बड़ा? पेयर नहीं है, तकरीबन होंगे मेरे पास 70-80 पेयर। सब कॉकटेल है? सब कॉकटेल। ये मेरी अपनी होम ब्रीड है। होम ब्रीड है। तो वो दिख रही है, साफ माल अलग ही दिख रहा होता है। ये कौन सी है? ये लाल और पिद्दी है भाई। क्या रेट बोले? वो लाल है। लाल स्ट्रॉबेरी जिसको बोलते हैं। हाँ, और ये जो है ये पिद्दी है। क्या रेट बोले भाई इसके? उसके लाल के 1,200 रुपये हैं, उसके 300 रुपये। लाल सिंगल? अच्छा 2 दाना। 2 दाने एक ही जोड़ी है। कितने की भाई? लाल दोस्त ये केसरी का रेट बोले? बिस्किट 2,000 में लाना भाई। केसरी 2,000 पर पीस जी।
अच्छा, इसमें आपके पास 3 है, एक ये ब्लू वाला भी है जी, 3 है। अच्छा, साइज़ भी माशाल्लाह से अच्छे साइज़ के हैं ये। 2000 रुपये पर पीस, 4000 रुपये का पेयर। साइज़ की वजह से रेट ज़्यादा है। और टीसीबी का स्प्लिट है। और ये टीसीबी जो है ये टीसीबी 4000 का पेयर है। ये वाला पेयर 4000 का है। वो पट्टे हैं नीचे येलो में, ये बैठा है वो 3000 का है। एक ये बैठा हुआ है और एक ये 3000 के हैं और ये 4000 का पेयर है। ये रेडी टू ब्रीड है। क्रिस्टल का जो है वो साइज अंडर साइज है। ठीक है दोस्त। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दोस्त ये आपने परचेज़ किए हैं बहुत अच्छे साइज़ में माशाल्लाह से, किंग में बड़े साइज़ हैं। रेड आइज में जी फीमेल इसकी रेड आइज हैं। दोनों येलो वाले फीमेल हैं। हाँ ये होम ब्रीड के हैं और ये एग्जीबिशन में है होम ब्रीड के। ओके, और ये वाइट वाला क्या है? ये रेड आइज है, ब्लैक है? ये भी रेड आइज है। 3 दाने रेड आइज हैं और एक एग्जीबिशन है। कितने के पड़े आपको ये? ये 11,000 के। और बहुत आउट क्लास, बहुत हाँ ये अभी एक भाई ने भी तारीफ की कि वो अच्छे ले लिए। एक वापस जाल वाले ने तारीफ करी, वो जाल वाले हाँ, जिन्होंने जाल तारीफ करी, वाले। मैं सुन रहा था। तो वो मतलब कि बहुत ही आउट क्लास, क्योंकि रेड आइज है और साइज़ जो है इतने बड़े साइज़ के होम ब्रीड में बहुत मुश्किल होते हैं और बहुत कम होते हैं, सेल आउट नहीं करते। आपको भी आई थिंक बिल्कुल पहचान नहीं है। हाँ मुझे आइडिया नहीं है, फर्स्ट टाइम लिए मैंने एक्चुअली सारे रिंग नेक और बाड़ी वगैरह लगे हुए हैं मेरे पास ना। ठीक है, ये तो बहुत ही आउट क्लास चीज़ हाँ। मिल गई आपको, बहुत अच्छी माशाल्लाह से। और साइज़ बहुत डिपेंड करता है, इसके पास साइज़ का बहुत बड़ा साइज़ है। 5-5 मंथ के हैं अभी। अभी ये वो बढ़ाएंगे ये अभी इसकी जो है, अभी मैंने देखा उन्होंने हाथ में जो पकड़ा था साइज़, तो ये एग्जीबिशन साइज़ के आ रहे हैं। हाँ बिल्कुल बिल्कुल माशाल्लाह से। चलें जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ओके, होगोरो में जो एक इशू आता है वो आपसे डिस्कस करना है। ये एक डिस्टर्ब है होगोरो के अंदर जो है ये लकवा मादी है, तो थोड़ा सा ऐसे ही खाना वाना सब कुछ खा रही है लेकिन ये उड़ेगी नहीं। ठीक है, ये आपको दिखाना था। इसकी कंडीशन ऐसी होती है क्योंकि अभी इन है बहुत ज़्यादा होगोरो में। ठीक है, और ये गर्दन टेढ़ी करके बैठी हुई, जिस तरह से कबूतर में लकवा होता है, होगोरो में ये इशू है। इस म्यूटेशन के अंदर जो है ये लकवा का इशू आता है। अस्सलाम वालेकुम। दोस्त ये होगोरो में क्या रेट बोल रहे हैं इसके? सिंगल 6000 रुपये दाना है भाई। इसके माशाल्लाह से बहुत अच्छे पेड़ल। भाई तुम टीवी में जा रहे हो, लाइव जा रहे हो? ओके, और इसके अलावा ये एक पेयर है पूरा होगोरो का? यार पेयर कोई भी नहीं, सारे अलग अलग दाने हैं। सारे अलग अलग दाने। क्या पर पीस के हिसाब से आप रेट दे रहे हैं? हाँ 6000 रुपये पर पीस। 6000 रुपये। ओके, और इसके अलावा जो पेलो अंडर साइज़ हैं और ये क्रिस्टेड में यार ये फैलो 800 रुपये दाना है और क्रिस्टेड में जो है वो 1000-1200 ऐसे हैं। और एक ये मादी है वाली कौन सी वाली? ब्लू, ये भी 1000 रुपये। 1000 रुपये। ट्रिपल क्रिस्ट में आ रही है या होगोरो में स्प्लिट है ये स्प्लिट होगो की है। हाँ ठीक है जनाब। और ये क्या चीज़ है यार इसमें अंडर साइज में? ये अंडर साइज में। इसी के प्राइस है 1000 रुपये प्लस। इसका कलर जो है रेमबो शेड में आ रहा है। ओके दोस्त, क्या हाल है? खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं। क्या लाए हुए आज? ये होगोरोमोस हैं और होगोरोमोस के स्प्लिट भी हैं। स्प्लिट आपने नीचे करे हुए हैं और होगोरो में ऊपर ऊपर रखे रखे हैं। हुए हैं। ये सारे इसमें पेडल के साइज होता है आपके पास तकरीबन सारे ही नज़र आ रहे हैं। इसमें कम ज़्यादा सब मिक्स है। सब मिक्स है। वन साइड भी एक, वन साइड भी ये रहा, ये वन बाकी साइड फुल फ्लावर में भी हैं और डिस्टर्ब भी हैं, कुछ और डिस्टर्ब disturb फ्लावर भी हैं। ठीक है दोस्त, इनकी एज कितनी है अभी? ये अभी यंग है, ये तकरीबन 5-5 महीने के 5 महीने 4 महीने के इसमें है, तकरीबन 1.5 महीना 2 महीने में आप जो है खाएंगे। complete कर देंगे। जी हाँ। ओके दोस्त, इसके प्राइस क्या बोल रहे हैं आप? ये 6000 रुपये पर पीस है। पर पीस 12,000 का पेयर है। जी हाँ। और ये जो नीचे इसके रेट बढ़े हैं आज के? आज मार्केट बहुत ज़्यादा लगी हुई है। जी सर, आज मार्केट बहुत ज़्यादा एक्टिव है। मार्केट तो एक्टिव हुई हुई आज है, से बाद जो है वो मार्केट आज दिखी है कि भरी हुई है। खाली दिखी है खाली। आज सुबह तंग नहीं किया? नहीं आज तक नहीं किया आज सुबह तक को। नहीं किया, इसलिए मार्केट जो है वो बहुत भरी हुई है माशाल्लाह जी से। हाँ। इसी वजह से रेट भी हाई हुए हुए हैं। लास्ट टाइम बजरी के रेट गिर गए थे, इस टाइम बजरी के रेट भी आज तो बिल्कुल ही अलग है। हाँ बिल्कुल, आज बिल्कुल रेट अलग ही हो रहा है। आज जो ओपन में खड़े होकर मांग रहे हैं वो 600 रुपये तक मांग रहे हैं, और अच्छा पेयर हो तो 700 रुपये सिंगल पेयर, और जाल वाले जो है आई थिंक वो तकरीबन 400-450 रुपये। 450 रुपये जाल वाले ले रहे हैं। जाल तो वाले। ओपन मार्केट में होती है 100 रुपये पर ही होता है, 550-600 रुपये चल रहा है।
और कुछ लोग जैसे जिनको पता नहीं होता वो कम में दे जा रहे हैं। या जिनको घर जाना होता है ना वो दे हाँ, वो से बहुत कम केसेस होते हैं। ओके ओके, इसके अलावा जो नीचे है वो स्प्लिट है, स्प्लिट 2000 रुपये पर पीस है। 2000 पर पीस, जिसका चाहे फ्लावर कम हो ज़्यादा हो। अच्छा, जो स्प्लिट होता है इसका एक स्पेशल नाम होता है, बैक फ्रिल क्या कहते हैं इसको? बैक फ्रिल भी होता है, टफ में भी होता है, क्रिस में भी होता है, वो स्प्लिट ही होता में है। सारे होगो में ही है। इसमें एक टीसीबी बैक फ्रिल की फीमेल है। कहाँ पर है? वो ओके, 15,000 ये रुपए की, ये नीचे। ठीक ठीक ठीक। ओके, टीसीबी के अंदर भी लोगों ने क्रॉस करा दिया है होगोरोमो के साथ। बैक फ्रिल की फीमेल है, 15,000 रुपए की है। ये रही क्लियर टेक्सचर्ड बॉडी टीसीबी। ठीक है जनाब, ये ऐसी चीज़ें भी देखने को आ रही हैं। अच्छा, होगोरोमो टीसीबी में है? आ गया, बिल्कुल आ गया, लेकिन फेसबुक की हद तक। फेसबुक के मार्केट में नजर नहीं आया। मार्केट में ऐसी चीज़ नजर आई है जो डिस्टर्ब हुई है होगोरोमो। भाई जाहिर सी बात है, 2.5 लाख रुपए का पेयर मार्केट में कौन लेगा? 2.5 लाख का, 2 लाख का पेयर। बीमारी का इशू भी होता है कि बीमारी ना लगे और इन सब चीज़ों से। अच्छा, इसका फ्लावर बेहतर है, ये बड़ा होकर और साइज निकालेगा। सारे आई थिंक ये उसमें ये वाला दाना, ये तो पाइड में आ गया। ये सारे फेलो होगो स्प्लिट है। अच्छा, फिर उसे अपने क्रॉस करा के निकाले हैं। सारे फेलो होगो स्प्लिट है। इनकी जो फादर है वो फेलो है। ये स्पेंगल में है। हाँ, ये सारे कुदरती कलर हैं, हमारे को तो कुछ भी हम तो कुछ डालते हैं, सब कुदरती हैं सारे कलर। ठीक है जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। क्या चीज़ ये? फेलो का सेट ये वाला कितने का? ये 1500 का पर पीस। मेल है, साइज में भी अच्छा है। बहुत अच्छा है और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। ओके, ये मेल है, डबल ट्रैक्टर मेल है, होगोरो में। और इसकी क्या प्राइस है? 6,000 रुपये पीस। और जो नीचे बैठा हुआ है वो पाइट में वो पार्टी पट्टा है, पट्टा, उसकी क्या प्राइस है? 2,000। ये कौन सा है? ये किंग है अंदर, लास्ट में जो है? लास्ट में वही पिछले 1,000 यहाँ पे बनाई देंगे। अच्छा, किंग का पट्टा है ये तो। पट्टा है ये, उसकी क्या प्राइस है? वो आपको दे दूँगा 3,000। 3000 का। वो पट्टे में है और किंग बहुत अच्छे साइज में है वो। कलर भी अच्छा है। कलर भी, मेन चीज़ कलर उसका रेनबो कलर में जो निकला हुआ है वो। ठीक है सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ओके, ये मेल है, ये मेल है, ये तो रेडी है बिल्कुल। रेडी है तो रेडी है। और साइज में भी माशाल्लाह से बड़ा है। ओगोरोमो में साइज का इशू आता है। अच्छा, ओगोरोमो में साइज का इशू आता है, छोटे साइज रहते हैं, बहुत कम होता है कि बड़े साइज में हो। मतलब कॉमन साइज से भी छोटे होते हैं ओगोरोमो। पेयर में ले गए, 2 पेयर लाया था 70,000 रुपए के। अच्छा, 70,000 के ये 2 पेयर। 2 पेयर, जिस टाइम में 35,000 का पेयर था एक। अभी इससे रिजल्ट बच्चे अच्छे लिए? बच्चे तो बहुत लिए हैं इससे, बहुत तकरीबन 5-6 ब्रीड लिए हैं इससे। हाँ अच्छा, इसका एक ये अच्छा पॉइंट है कि ये लोकल बजरी की तरह ब्रीड करता है। 5-6 हाँ। बच्चे इसके आराम से। भाई, हर मरतबा मेरे पास एक पेयर है माशाल्लाह डीएफ का, हर मरतबा उसके 5 बच्चे हैं। अच्छा, रेडाइज निकलते हैं? रेडाई नहीं निकलेंगे, रेडाई नहीं निकलेंगे। असल में होता है ना, डीएफ के जो है वो रेडाइज निकलते हैं। नहीं, रेडाई निकलेंगे स्पेंगल में, निकलते हैं। रेडाई निकलेंगे स्पेंगल में से, इसमें नहीं निकलेंगे। कोमर बजरी, ब्लू कलर और स्पेंगल के में से निकलेंगे। मैं एक पेयर ले गया था खुरम से, इम्पोर्टेड स्पेंगल का। हाँ, इससे वो पेयर निकालता है रेडाई। हाँ, 6,000 का मैंने मेल लिया था इससे, और 3,000 की फीमेल ली थी मैंने अपना आबिद से। हाँ, आबिद, दूसरा आबिद दाढ़ी वाला, हाँ, उनसे। तो वो पेयर माशाल्लाह निकलता है रेडाई बच्चे। हर ब्रीड के अंदर 2 बच्चे, 1 बच्चा, 2 बच्चे रेडाई में। असल में ब्लड लाइन इसकी आ रही होगी पीछे से। असल में ये पेयर ऐसे होते हैं इम्पोर्टेड, वो सारी मोटेशन होती है इनके पास। वो एक ही लाइन पे लगते हैं, वो ब्लड लाइन क्रॉस नहीं करते। वो के सामने बहुत ज़्यादा उसके अंदर बजरी भी बच्चे आ रहे हैं, रेडाई भी आ रहे हैं, और स्पेंगल भी। 3 बच्चे आते हैं, 3 अलग अलग किस्म अलग अलग किस्म के। बजरी, ऑफलाइन बजरी, ऑफलाइन। हाँ, और रेडाई और स्पेंगल। हर ब्रीड में 3 बच्चे निकलते हैं। जबरदस्त। चले, आपका फायदा हो रहा है। सारी मेडिसिन आपके एक ही बियर से बन रही है, सारी मेडिसिन बन गई है। ठीक है जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलाम वालेकुम। अजीम, क्या हाल है? खैरियत से? और यार, आज माशाल्लाह से मार्केट बहुत अच्छी है। बहुत टाइम बाद जो है वो मार्केट। हाँ, मार्केट बहुत अच्छी है आज। बहुत। तो असल में सुबह तंग नहीं किया पुलिस वालों ने, और हाँ, इसी वजह से मार्केट जो है वो कंटिन्यू चलती रही है। ना करें ना तो हमारी मार्केट में लोगों का रुझान हो। ये तंग करते हैं, ग्राहक ही नहीं आते हैं। लास्ट टाइम तो बहुत बुरी मार्केट थी। हाँ, बहुत बुरी। संडे तो बहुत बुरी थी। और रेट बजरी कहाँ गए थे और आज बजरी के रेट कहाँ चले गए? और बजरी से सारे रेट बनते हैं। इफेक्ट जो पड़ता है वो बजरी के रेट अच्छे होंगे तो सारे बर्ड्स के रेट अच्छे होंगे, अगर बजरी के रेट कम होंगे तो सारे बर्ड्स के रेट नीचे आ जाते हैं।
आज रेट सबके बड़े हुए लग रहे हैं। आज रेट बड़े में लग रहे हैं और रेट अच्छे हैं और ग्राहक देने के लिए भी तैयार है। यार लेने असल सीजन चल रहा है तो सीजन लोग चल रहा है, लोग ले रहे हैं। बहुत अच्छे ले रहे हैं। ओके अजीम तेरे पास आज क्या है? यार एग्जीबिशन है, एग्जीबिशन क्रिस्टेड वर्किंग के कोई क्रिस्टेड के नर हैं और ये बच्चा है मैं लोकल किंग के ये लोकल एग्जीबिशन का बच्चा एग्जीबिशन के दोनों नहीं खाली ये मैं तो इसी बात कर रहा हूँ। ये किंग के निकले हुए ना ये वाले हाँ, ये king। स्पेंगल दोनों ये स्पेंगल ही अंडर साइज अंडर साइज के हेड बहुत बड़ा है इनका। ओके क्या प्राइस बोल रहे हैं यार? जैसे कि ये अंडर साइज वाले 500 रुपये दाना पर पीस 500 रुपये 1000 रुपये पेयर, बहुत छोटे हैं अभी। ओके उसके अलावा ये क्या है किस रेट में? क्रिस्टेड ये वर्किंग के पीस है एग्जीबिशन के साथ लगे। ओके और वर्किंग से मुराद ये होती है क्रॉस ब्रीडिंग के पेयर हैं। ये क्रॉस ब्रीडिंग होती है, वर्किंग जो कहलाई जाती है वो क्रॉस ब्रीडिंग होती है कि हम वर्क करते हैं इसके ऊपर, तो ये मटेरियल निकली है। अच्छा और ये रेडाइस में ये क्या है? डबल फैक्टर है? डबल फैक्टर अंडर साइज में? नहीं नॉर्मल है। नॉर्मल में। इसकी क्या प्राइस है? 1000 रुपये। और ये बहुत ज़बरदस्त आउट क्लास चीज़ नज़र आई है। डबल क्रिस्टेड में उसका अम्ब्रेला क्रिस्ट और सेकंड डबल क्रिस्ट। ये होगो वर्किंग एग्जीबिशन का वर्किंग का पीस था ये वाला सक्सेसफुल नहीं हुआ, नहीं इसके दूसरे जो थे साथ के वो वो हो गए। ये दोनों इसका क्रिस्टेड बहुत अच्छा बना है, बहुत आउट क्लास। इसके आप देख रहे होंगे परों पे भी आ रहे हैं, लेकिन जो 100% इसका वो नहीं बना जो बनना चाहिए था, होगोरोमा नहीं बना। और ये वाला पीस भी वही है ये हाँ ये पेलो में। ये पहलो ओके इनकी क्या प्राइस है? इनके तीनों के मांग रहा हूँ 9000 रुपये। ओके और यार ये तेरा पेयर है ये तुम्हारा कौन सा वाला? ब्लू और ये दोनों मेल हैं, ये मेल है, दोनों किंग के हैं ये। पट्टे भी है ना। अच्छा और तकरीबन जो है ये किंग के क्या रेट चल रहे हैं? ये तो नॉर्मल दाने हैं। ये इसमें किंग जो है इसमें किंग जो 8000 का भी है और एग्जीबिशन एग्जीबिशन में कुछ नहीं कहीं 8-10 8-10 8-10 और ये नीचे होगोरोमा सारे सेल आउट हो गए। ये किस रेट पे सेल हुए? यार ये 24 दाने हैं। ये 24 दाने हमने सेल करे 42,000 रुपये। 42,000 की 24 दाने सारे के सारे एक ही बंदे ने ले लिए। और ये सारे पट्टे हैं, अभी बहुत छोटे पट्टे हैं, बहुत छोटे पट्टे हैं, मतलब 2-2 महीने गुलिया से निकले हुए हैं। ठीक है जनाब। और यार ये तुम्हारे पास जोड़ा है? ये जोड़ा है पूरा ये तो किंग है और एग्जीबिशन का जोड़ा है, नॉर्मल साइज इतना खास नहीं है। क्या प्राइस है इसके? 6,000 6,000 डिमांड है। नॉर्मल साइज बड़ा नहीं है इस वजह से। इतना खास नहीं है, अच्छा है। ठीक है। और ये हमारे पास टीसी भी है? और ये टीसी भी है, होगो है, एग्जीबिशन रेड आई की मादा है, एग्जीबिशन क्रिस्टेड रेड आई का नर है। अच्छा ये जो दोनों है, ये दोनों येलो वाले ये क्या है? ये पूरा प्यार है लगा हुआ है। इसका क्या रेट है? इसके 14,000। या जिन दोस्तों को लेना हो रेडाइस में जिन दोस्तों को लेना हो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। और जो भी ऑर्डर हो पूरे पाकिस्तान से आप मुझे ऑर्डर कर सकते हैं। अजीम से जो भी चीज़ चाहिए हो या किसी और दोस्त से चाहिए हो तो आप ले सकते हैं, मुझे ऑर्डर कर सकते हैं। मैं आपको बड़ी क्वांटिटी में भी मार्केट से जाएँ, मार्केट से माल भी हो सकता है, और बाहर जो फार्म वाले हैं जैसे अजीम के भी बहुत सारे और हमारे भी बहुत सारे जानने वाले हैं। माल की आपको फिक्र नहीं करें, आपको हर चीज़ हर तरह का माल इंशाल्लाह आपको मिल जाएगा। ठीक है अजीम, बहुत बहुत शुक्रिया यार। सर क्या हाल है, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का बड़ा एहसान। आप सुनाए कैसे? ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। क्या लाए हैं? मैं होगो लाया हुआ हूँ, कुछ टीसी भी है, कुछ टीसी भी होगो के बैक्टीरिया के पीस आए हुए थे। अच्छा आपका एक्सपीरियंस है, एक बात आपसे सवाल करता हूँ। जी, जी। होगोरोमा की लाइफ मतलब मार्केट की लाइफ क्या है, कोई आइडिया है आपको? अब एक फिलहाल तो कोई आइडिया नहीं है। दिन ब दिन हमें देख रहा हूँ कि नीचे आती जा रही है। अब आके 6-7 हज़ार रुपये में रुकी है। रुकी है? जी, जी। और ये काफ़ी टाइम से रुकी हुई है? काफ़ी टाइम से। अच्छा ये बीच में थोड़ी कम भी हुई थी, दोबारा ऊपर आई है? बिल्कुल ये भी हुआ है इसमें? 4,000 रुपये भी आ गई थी, लेकिन फिर दोबारा जो है stable हो 6-7 गई। हज़ार अभी जब बिल्डिंग से स्टार्ट हुआ है तो 7-8 जिससे अगर चीज़ अच्छी है तो इसके रेट ऊपर भी गए। बिल्कुल बिल्कुल इतने में जा रहे हैं। ठीक है। बहुत सारे दोस्त सवाल कर रहे थे कि यार ये मार्केट इसकी डिक्लाइन पे ना जाए, तो ये एक एक्सपर्ट है, पुराना इनका काम है। बिल्कुल नहीं, मार्केट माशाल्लाह रुकी है आके 6-7 हज़ार रुपये। रुकने के बाद दोबारा ऊपर भी गई क्योंकि ये बिल्डिंग सीजन है। बिल्कुल बिल्कुल। दोस्त इसमें क्या क्या प्राइस और क्या क्या मेडिसिन है इसके अंदर थोड़ा सा? सर इसमें डिफरेंट है। जिसमें ग्रीन ऑपलिन बैठा हुआ है 5,000 रुपये पीस है, ग्रीन स्पेंगल 5,000 रुपये पीस है, टीसी भी जो है 2,500 रुपये पीस है, बैक फ्रिल की फीमेल पड़ी है 10,000 रुपये की है। ये और ये स्पेंगल जो है 500 रुपये का पीस है, डबल ये फ्लावर। उसमें डबल फ्लावर में है? जी जी, ग्रीन स्पेंगल है। और टीसी भी आपके पास ये पेयर है? जी जी, टीसी में कुछ स्टॉप है, कुछ केस हैं, क्रिस्म अल्हम्दुलिल्लाह 16 लोग हैं। ओके। और ये सिंगल इसमें ये जी, ये क्लियर विंग है। इसी क्या प्राइस है? ये 1,000 रुपये की है फीमेल। ये और इसलिए सिर्फ फीमेल, अगर मेल होता तो ये 5,000 जोड़ा बन जाता तो फिर जी जी, फिर अच्छे प्राइस प्राइस लगी है। बिल्कुल। ओके। इसके अलावा ये आपके पास क्या है? इसके अलावा ये मेरे पास रेड है किंग साइज के। अच्छा इसके क्या प्राइस है? मेरे पास इसके ऑर्डर थे। अच्छा, ये रेड किंग जो है इस वक्त हम चला रहे हैं 3,000 रुपये पीस। 6,000 ये रुपये किंग साइज है, अगर ये एग्जीबिशन होते तो कॉस्ट किंग साइज है। रेड आइज में? ये रेड आइज में। रेड आइज में क्रिस वाला पीस 4,000 रुपये।
4,000 का एक पीस जी, जी, है और वो पेयर है पूरा। जी वो पेयर है। ठीक है, जिन दोस्तों को लेना हो तो कांटेक्ट, साइज माशाल्लाह से बहुत अच्छा है, जिन दोस्तों को लेना हो वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। 6,000 रुपये बोल रहे हैं। जी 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 6,000। ठीक है सर। और एग्जीबिशन है यूके के। यूके ब्लड लाइन, जी जी यूके रिंग बर्ड है, ये 2017 के रिंग है। प्राइस इसके ये 12,000 रुपये का पेयर है। 12,000 पर पेयर। जी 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 ठीक है सर, ओके सर। थैंक यू। सर क्या प्राइस बोला रेड आइस के? 800। 800 रुपये पर पेयर। ठीक है। और 1,000 रुपये पर पेयर। और सर ये क्या चीज़ है? किस रेट से क्या प्राइस है? 1200 रुपये। और मार्केट की सारी क्रीम यही होती है माशाल्लाह से, बहुत अच्छे इनके पास कलेक्शन है। ठीक है सर, बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्त कौन से हैं ये, कौन से हैं? कॉकटेल क्या रेट बोले? 7,000। वॉलेट के पट्टे कितनी उम्र के होंगे? 4 महीने के भाई। 4 महीने के हैं। प्राइस क्या बोल रहे हैं भाई इसके? 3,000। 3,000 रुपये पर पेयर। और ये क्रिस्टेड के 1500। 15 साइज के पट्टे हैं। पट्टे हैं, वो माली तो बड़ी है। मादी बड़ी। ओके, इसके ये एक ही पेयर के बच्चे दोनों अलग अलग हैं? अलग अलग पेयर के हैं ना? एक ये थोड़ी बड़ी है, एक की थोड़ी छोटी है। इसका साइज बढ़ेगा। ठीक है सर। तो दोस्तों ये लब्बड़ से क्या रेट बोल रहे हैं? ये रबड़ के 1700 रुपये। पट्टे हैं यार ये तो, जी। बहुत ज़्यादा नहीं बोल रहे आप रेट? नहीं इसके अच्छा चलें ठीक है, आप बोल रहे हैं मार्केट का ऐसा है, लेकिन रेट बहुत ज़्यादा है। बहरहाल ऐसे क्या रेट बोल रहे हैं? इसके 3,000 वायलेट। वायलेट। और ये ब्लू में? ये 2,000। ये कौन से हैं? बिलू ब्लू में 2,000 के पट्टे हैं। ये सारे पट्टे हैं अभी तकरीबन एक महीने। तीन, हाँ 1 महीने में तैयार हो जाएगा। अरे 3-4 महीने के बच्चे हैं यार ये। चलो ठीक है, आप बोले तो मान लेते हैं 1 महीने में तैयार हो जाएंगे। और नीचे भी ब्लू है, उनके क्या रेट है? उनके भी ये 2,000। अच्छा, एक तो आपके ये रेट असल में इस माल को सारे को जो है वो ठंड लगी हुई है और बहुत छोटे पट्टे हैं ये। ठीक है जनाब, थोड़ा अंदाज़ा हो जाए देख के कि एक चीज़ कैसी होती है। छोटे पट्टे हैं ये। बेटा ये कौन से हैं? पिछड़ी है। क्या रेट बोल रहे हैं इसके? इसके 2,000 रुपये। 2,000 रुपये। और ये फिशर है? ये ब्लैक मार्कशीट है। इसी क्या रेट है? 1,600 रुपये। ब्रीडर है ये फिशरी? आपका एक जोड़ा ठीक है फिशरी वाला। हाँ। ठीक है दोस्त। और ये वाला इसका मुझे नहीं पता। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर क्या हाल है, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। ये लवर्स, कलर लवर्स के पट्टे हैं, क्या प्राइस बोल रहे हैं? मैं वैसे तो 2,000 मांग रहा हूँ, लेकिन ये है कि 1,500 1,600 मतलब आपकी डिमांड ये है, उसके बाद रेट कर देंगे। ठीक है सर, बहुत बहुत शुक्रिया। अलग कलर में। और ये सैल्मन कलर है, सैल्मन कलर में, इसके क्या रेट बोले आप? इसके भी सेम इतनी ही रेट है। अच्छा, ये इसकी एज कितनी होगी अभी? इसकी एक तकरीबन 3 महीने का आराम हो गई है। 3 महीने कुलिया से निकलने के बाद के हैं? नहीं बात करी कुलिया से इंक्लूड, अब अंडे से हैचिंग से लेके? निकले हुए तकरीबन महीना हो गया। ठीक है सर। और सेल्फ पीट पे है, और ये भी उसी के हैं? ये भी इसी के हैं, इसमें कुछ पीच छोटे फेस भी में हैं। है और एक चेरी का दाना है, एक मूंग का दाना है, मिक्स है इसके अंदर। बिल्कुल। तो ये ब्लू है, ब्लू भी है। सैल्मन है। इनकी क्या प्राइस है? इसके भी सेम यही प्राइस है, सेम प्राइस है। इतना ही है तकरीबन 2,000 मांग रहा हूँ मैं। ठीक है ना, 1,500-1,600 तक का ठीक है सर। दे दूँगा। पेयर की बात हो रही है यहाँ पर। अच्छा, ये दाने जो है उससे साफ दाने हैं जो पीछे दिखाए थे आपको, ये साफ, ये आपको चीज़ नज़र आती है, साफ चीज़ अलग नज़र आती है। और जो इससे पहले जो वीडियो बना रहा था, मैं दोस्त को कह रहा था कि साफ नहीं, ठंड लगी हुई है, वो चीज़ अलग है। ठीक है जी, थोड़ा मौसम ठंडा है, इस वजह से आते हैं सारे एक्टिव है, वही बिल्कुल। ठंड लग रही है तो इसलिए मैंने कोशिश ठीक है सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ओके सर, आज क्या आपने मार्केट देखी? मार्केट बहुत अच्छी थी, सुबह से जो है वो आज मार्केट को तंग नहीं किया, तो इस वजह से मार्केट जो है बिल्कुल परफेक्ट रही। आखिर तक जो है वो रही था। मैं थोड़ा लेट आता हूँ मार्केट, जब से ये मार्केट डिस्टर्ब हो रही है। तो असल में मार्केट जो लग रही थी कुछ दिनों पहले, वो 2 बजे के बाद प्रॉपर मार्केट लगती थी, 1 बजे के बाद। तो अब जो है वो सुबह से मार्केट प्रॉपर लगी हुई थी, बिल्कुल ठीक मार्केट थी। तो बहुत अच्छी मार्केट है, बहुत ज़्यादा सेलिंग हुई आज, और सीज़न भी था, तो इस वजह से जो है मार्केट अच्छी थी। लोगों ने बहुत ज़्यादा परचेजिंग करी है, बर्ड्स अच्छे बिके हैं। तो इस वक्त जो है मार्केट की कंडीशन ये थी कि बजरी के रेट जब नीचे जाते हैं तो सारे बर्ड्स के रेट नीचे जाते हैं। आज बजरी के रेट पहले मार्केट से बहुत बेहतर हो गए, अच्छे हो गए। ऑफर मार्केट में अच्छे रेट चले, जाल वाला ने कम रेट में लिए, लेकिन ऑफर मार्केट में रेट अच्छे चले। क्यूरियोसिटी पर काम हुआ, एग्जीबिशन के जो है वो बच्चे आए हुए थे, उसके रेट जो है वो बहुत अच्छे चले। ओगरमा के अच्छा काम किया, वॉलेट मार्केट में बहुत अच्छा नज़र आया।
एल्बिनो मार्केट से बिल्कुल गायब था। आज जावा में ये सिर्फ वाइट जावा नज़र आई, उसके अलावा मुझे कोई और सी जावा नज़र नहीं आई है। डव थोड़ी बहुत नज़र आई लेकिन अच्छी क्वांटिटी में, क्वालिटी में अच्छी नज़र नहीं आई। ना क्वांटिटी थी ना क्वालिटी थी। गिरे जावा भी नज़र नहीं आई, फॉन भी नज़र नहीं आई, सिल्वर भी नज़र नहीं आई। सिर्फ वाइट जावा थी, वो भी अच्छी क्वालिटी नहीं थी। उसके अलावा जो है मार्केट में कॉकटेल अच्छे आए हुए थे, क्रीम सबसे अच्छे हुए, चारकोल बहुत नज़र आए, पल बहुत नज़र आए। तो बच्चे जो हैं वो क्रीम के बहुत ज़रूरत है मार्केट के अंदर। और सबसे ज़्यादा जो सेल आउट हो रहे थे होगोरोमा के ऊपर बहुत कम हो रहा था, क्योंकि होगोरोमा के जो स्प्रिट निकल रहे थे वो ट्रिपल किस्ट इस तरह के डिस्टर्ब फ्लावर थे वो ज़्यादा थे। मार्केट ओवरऑल बेहतर चल रही है, पिछले दिनों से जो है वो मार्केट बहुत अच्छी हो गई है। रेट जो है वो अच्छे थे, सब कुछ सही रहा। मार्केट जो है काफ़ी टाइम बाद जो है वो रिकवर हुई। क्यों आज मार्केट बहुत अच्छी थी, मार्केट अच्छी थी, रिकवर हुआ है बहुत दिनों बाद मार्केट जो है वो रिकवर हुआ। अच्छा सेलर भी बहुत थे और परचेज करने वाले लोग भी बहुत ज़्यादा थे आज। लेकिन अभी में डाउट था ना, डाउट था हाँ कि वो सुबह भगा देंगे, मार्केट लगेगी नहीं, लेकिन आज ऐसा कुछ भी नहीं, सुबह से मार्केट को डिस्टर्ब नहीं किया आज डिस्टर्ब नहीं किया। इसी वजह से मार्केट जो है वो रेट अच्छे हुए, हर चीज़ के रेट अच्छे हुए। लुडिनो के पट्टे मार्केट में बहुत नजर आए, ब्लू बहुत नजर आया, प्रेशर कम थे। परचेजिंग थी, 4 करोड़ की भी परचेजिंग। असल में सेट पेयर लोग चाह रहे थे कि लोग ये चाहते हैं कि बिल्कुल सेट पेयर हो, डालें एक आध महीने में जो है ब्रीड कर दे। तो ये चीज़ बहुत हुआ, जो चीज़ अच्छे थे जानवर, जो बर्ड अच्छे थे, रेडी टू ब्रीड थे, उसके रेट अच्छे लगे। आपने भी अभी एक पेयर बेचा है, जी बिल्कुल पेयर बेचा है अभी। वो कितने बेचे? मैंने 4 गोल का बेचा है 3000 का। 3000 में, तो अच्छा जोड़ा था वो भी। नहीं अच्छा जोड़ा था माशाल्लाह। ठीक है जनाब, मार्केट ये है कि रिकवर हुई है, मार्केट में जो है वो जान आई है, अच्छे रेट हुए हैं, बेचने वाले भी खुश थे, परचेजर भी खुश थे। ओके यार, बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। कमेंट्स करें, लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़, फी अमान अल्लाह।